अगर आप भी बोया का ये वायर वाला माइक यूज़ कर रहे हो एंड वॉइस रिकॉर्डिंग करते टाइम आपको कुछ इस तरह की बैकग्राउंड नॉइस वाली प्रॉब्लम आ रही है, तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कुछ टाइम पहले तक मेरे इस माइक से भी मुझे नॉइस की प्रॉब्लम आ रही थी, बट फिलहाल आप मेरी वॉइस को सुन सकते हो जो कि इसी माइक से रिकॉर्ड हो रही है। एंड अभी मैंने इस पर कोई भी नॉइस रिडक्शन फिल्टर भी नहीं लगा रखा, फिर भी मेरी वॉइस जो है क्लियरली यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है। तो आप अपनी नॉइस वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हो, ये आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। मैं सारे वो रीजंस बताऊंगा जिनकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है, एंड उन रीजंस का सॉल्यूशन भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सो सबसे पहले मैं अपने इस माइक को अपने मोबाइल से डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि मैं आपको पूरे डिटेल में बता सकूँ। एंड फिलहाल मेरे पास कोई सेकंड माइक नहीं है, तो मैं अपनी वॉइस को जो है अपने मोबाइल के माइक से ही रिकॉर्ड करूंगा। सो थोड़ी बहुत नॉइस आ सकती है तो आप उसको इग्नोर करना, बट इस वीडियो के जरिए मैं आपको आपके प्रॉब्लम का सलूशन ज़रूर दूंगा। सो मैं अपने मोबाइल से इस माइक को डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ। तो ये रहा हमारा माइक। अब इस माइक में नॉइज़ प्रॉब्लम आने के 4 से 5 कारण हो सकते हैं, जो कि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। जिनमें सबसे पहला कारण तो ये हो सकता है कि आपका जो मोबाइल आप यूज़ कर रहे हो इस माइक के साथ, वो आपके इस माइक को सपोर्ट ही नहीं करता, जिसकी वजह से ये वाला जो माइक है आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट नहीं होता। एंड आपको लगता है कि आपके मोबाइल के साथ आपका माइक कनेक्टेड है, और बट जब आप वॉइस को रिकॉर्ड करते हो तो जो आपके मोबाइल का इनबिल्ड माइक है वो आपकी वॉइस को रिकॉर्ड करता है, ना कि ये माइक रिकॉर्ड करता है। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप चेक कैसे कर सकते हैं कि आपका ये माइक आपके मोबाइल के साथ कनेक्टेड है या नहीं, या आपका मोबाइल इस माइक को सपोर्ट करता है या फिर नहीं। क्योंकि इसमें कोई इंडिकेशन तो हमें नहीं देखने को मिलती जिसकी वजह से हमें पता चल जाए कि माइक ऑन हो चुका है या माइक कनेक्टेड हो चुका है। तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हैं कि आप अपने मोबाइल को लेकर इसमें कनेक्ट कर लीजिए। कनेक्ट करने के बाद आप अपने मोबाइल में जो कैमरा ऐप है उसको ओपन कीजिए, उसमें थोड़ी सी वीडियो रिकॉर्ड कीजिए जिसमें आप अपने माइक को पकड़कर थोड़ा मोबाइल से दूर चले जाइए। एंड दूर जाने के बाद आप अपने माइक में कुछ बोलिए या फिर इसमें टैप कीजिए इस तरह से। एंड देन वीडियो को रोककर आप वीडियो को दोबारा से देखिए कि दूर जाने के बाद आपके माइक में जो आपने वर्ड्स बोले हैं या फिर इसमें टैप किया है वो वॉइस रिकॉर्ड हुई है या फिर नहीं। क्योंकि काफ़ी जो मोबाइल्स होते हैं वो इस तरह के वायर वाले माइक को सपोर्ट ही नहीं करते, जिसकी वजह से हमें तो लगता है कि हमारा जो माइक है हमने लगा दिया है और अब ये कनेक्ट हो चुका है, बट कनेक्ट नहीं होता क्योंकि जो मोबाइल है वो सपोर्ट ही नहीं करता। उस मोबाइल की जो कैमरा ऐप है वो माइक को सपोर्ट नहीं करती। तो आपके मोबाइल में जो इनबिल्ड माइक होता है वही आपकी वॉइस को रिकॉर्ड करता है, बट हमें लगता है कि ये माइक रिकॉर्ड कर रहा है। एंड अगर आपका मोबाइल सपोर्ट नहीं करता आपके माइक को, तो इसके लिए आप एक कैमरा ऐप को यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है ओपन कैमरा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मोस्ट ऑफ क्रिएटर्स उस ऐप को यूज़ करते हैं क्योंकि हर मोबाइल में ये माइक सपोर्ट नहीं करता। तो पहला रीज़न तो ये हो सकता है कि आप चेक कीजिए आपका जो मोबाइल है वो आपके माइक को सपोर्ट करता है या फिर नहीं। एंड अगर आपका मोबाइल जो है आपके माइक को सपोर्ट करता है, उसके साथ कनेक्ट भी हो जाता है, बट फिर भी आपको नॉइस प्रॉब्लम आती है, तो फिर जो आपका ये वाला सेक्शन होता है माइक का, यहाँ पर एक स्विच मिलेगा आपको। तो इस स्विच के पास जो है वो दो ऑप्शंस होते हैं, जिनमें सबसे पहला ऑप्शन होता है कैमरा एंड सेकंड ऑप्शन होता है ऑफ एंड स्मार्टफोन लिखा होता है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, अगर आप इसको अपने कैमरा के साथ यूज़ कर रहे हैं तो आपने ऊपर रखना है। कैमरा मीन्स मोबाइल का कैमरा नहीं, जो DSLR कैमरा होता है, अगर आप उसको यूज़ कर रहे हैं तो आपने इसको स्विच को ऊपर रखना है। लेकिन अगर आप स्मार्टफोन को यूज़ कर रहे हैं, अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे हैं, तो आपने इस स्विच को नीचे रखना है। काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि यहाँ पर ऑफ लिखा हुआ है तो हमें कैमरा पर रखना है एंड हमारा माइक जो है वो ऑन रहेगा, बट नहीं। अगर आप मोबाइल के साथ यूज़ कर रहे हो तो इसको आपने नीचे ही रखना है स्विच को, फिर ही ये आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट होगा। अब इसी के साथ आपने एक काम और करना है, यहाँ पर आपने इसको खोल लेना है इस तरह से। जब आप इसको खोलेंगे तो इसमें एक सेल डाला होगा, आपने ही शायद डाला होगा जब आपने माइक को लिया होगा। देखो, ये सेल डालने का रीज़न होता है कि अगर हम अपने कैमरा के साथ यूज़ कर रहे हैं तो ये सेल डालना होता है, बट अगर हम अपने मोबाइल के साथ यूज़ कर रहे हैं इस माइक को तो इसे सेल डालने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि जो सारी कनेक्टिविटी है वो मोबाइल के साथ हो जाती है, तो इस सेल का कोई वर्क नहीं रहता। मैं भी अपने मोबाइल के साथ इसको यूज़ करता हूँ, बट मैंने इसमें सेल नहीं डाला हुआ क्योंकि समटाइम जो सेल होता है वो इसके अंदर ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से ये जो पार्ट्स हैं इसके ख़राब हो जाते हैं एंड उसकी वजह से भी आपको नॉइज़ प्रॉब्लम आ सकती है। बट अगर आप मोबाइल के साथ नहीं, कैमरा के साथ इसको यूज़ कर रहे हो और आपको नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इस सेल को चेंज कर देखिए। हो सकता है कि ये जो सेल है वो आपका डाउन हो या फिर सेल ख़राब हो गया हो। तो ये काम भी आप कर सकते हैं कि इसका सेल चेंज कीजिए। अगर आप स्मार्टफोन के साथ यूज़ कर रहे हो तो सेल को रिमूव कर दीजिए।
अब अगर ये करने के बाद भी आपकी वॉइस प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो मैं आपको कुछ और बताता हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से 100% नॉइस आती ही है एंड समटाइम ये नॉइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उसके लिए ये एक रीज़न होता है। समटाइम होता क्या है कि हमारे आसपास बहुत सारी लाइटिंग होती है जब हम वीडियो को शूट करते हैं। जैसे मेरे पास ये एक रिंग लाइट है, एक लाइट है, ये भी है और भी 2-3 मेरे आसपास लाइट्स हैं। तो जब हम वीडियो को शूट करते हैं और हमारा माइक इस तरह से पड़ा हुआ है कहीं पर, बट उसके आसपास काफ़ी सारी वायर्स हैं जिनमें इलेक्ट्रिसिटी रन कर रही है। जैसे मान लीजिए अगर ये मेरा माइक है, इसको मैं यहाँ पर रख देता हूँ अपनी रिंग लाइट के ऊपर, तो ये थोड़ा सा अटैचमेंट हो जाएगा इस रिंग लाइट में जो पावर सप्लाई चल रही है उसके साथ में। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि जब आप किसी भी इलेक्ट्रिक आइटम के पास अपना जो माइक रखते हैं तो उसमें थोड़ी सी वाइब्रेशन आ सकती है। और ये तो मेरे साथ भी कई बार हुआ है कि जब मैं अपने कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैंने माइक लगा रखा है बट अपने माइक की जो वायर है उसको किसी लाइट पर रख देता हूँ या फिर किसी भी चार्जर वगैरह के पास रख देता हूँ, तो ये नॉइस वाली प्रॉब्लम आती ही है। एंड अगर आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, लैपटॉप यूज़ कर रहे हो पास में, तो अपने अपने लैपटॉप कंप्यूटर के ऊपर अगर अपना माइक रखा हुआ है तो भी आपको ये नॉइस वाली प्रॉब्लम आ सकती है। सो यहाँ पर मैं आपको ये कहूँगा कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करो, अपना माइक यूज़ करो, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करो कि आपका जो माइक है वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी वायर से ज़्यादा दूर रहे। सो यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहता हूँ कि हो सकता है आपके माइक में जो हेड है ये वाला, इसमें धूल वगैरह चली गई हो, तो इसको आप क्लीन कर सकते हो। क्लीन करने के लिए सिंपल प्रोसेस रहता है, ये क्लिप आपने हटा लेना है। हटाने के बाद इस माइक को यहाँ पर आप खोल सकते हैं। आप इसे यहाँ पर से थोड़ा सा पुश करेंगे तो ये यहाँ पर बाहर आ जाएगा। अब आप इस माइक को यहाँ पर ऊपर से क्लीन कर सकते हो किसी कपड़ा वगैरह से, नहीं तो आप ऐसे हाथ से भी इसको साफ़ कर सकते हो, क्योंकि समटाइम ये जो इसमें जाली बनी होती है ना, इसके अंदर डस्ट चली जाती है जो कि माइक के ऊपर जाकर जम जाती है। क्योंकि मैं तो फ़िल्टर यूज़ नहीं करता, बट अगर आप फ़िल्टर यूज़ करते हो तो बहुत कम चांसेस है कि अंदर धूल वगैरह जाएगी, बट फ़िल्टर ना यूज़ करने से अंदर धूल जा सकती है, जिसकी वजह से ये माइक थोड़ा सा ब्लॉक हो सकता है एंड नॉइज़ प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये कुछ रीज़न्स थे जिनकी वजह से आपके माइक में नॉइज़ वाली प्रॉब्लम आ सकती है। तो जो मैंने आपको बताया वो सब आप ट्राई कर सकते हो, बट इन सब के अलावा भी एक ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से आपका जो माइक है वो ऑटोमेटिकली नॉइज़ को जनरेट कर सकता है। सो इस रीज़न को मैं थोड़ा एग्जांपल थ्रू आपको बताता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। यहाँ पर जैसे मेरे पास 2 मोबाइल है। सबसे पहले ये मेरे पास एक सैमसंग का मोबाइल है एंड सेकंड मोबाइल जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। अब जिस मोबाइल के साथ मेरा माइक लगा हुआ है उससे तो आप मेरी वॉइस सुन ही पा रहे हो कैसे रिकॉर्ड हो रही है, ठीक ठाक रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है। बट जब मैं अपने माइक को इस मोबाइल से कनेक्ट करता हूँ और अपनी ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ या फिर अपनी वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, तो उसमें ऑटोमेटिकली ये वाला जो मोबाइल है वो नॉइज़ को जनरेट कर देता है। अब मैंने 1-2 मोबाइल्स के साथ और भी ट्राई किया, लेकिन कुछ मोबाइल्स के अंदर ऑटोमेटिकली जो नॉइज़ है वो जनरेट हो जाती है, बट कुछ मोबाइल्स है जो बढ़िया से वर्क करते हैं जिनमें नॉइज़ जनरेट नहीं होती। जैसे ये जो मोबाइल अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये मेरे पास वीवो का मोबाइल है एंड इसमें कोई भी नॉइज़ ऑटोमेटिकली जनरेट नहीं हो रही। बट ये जो सैमसंग का मोबाइल है इसमें ऑटोमेटिकली नॉइज़ जनरेट हो जाती है। सो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप जो मोबाइल यूज़ कर रहे हो उसमें ऑटोमेटिकली नॉइज़ जनरेट हो रही हो एंड आप लोग सोच रहे हो कि आपके माइक में कोई प्रॉब्लम है या अदर कोई प्रॉब्लम है, बट ऐसा नहीं है। आपके जो मोबाइल में भी ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हो कि आप अपना मोबाइल चेंज कर देखो। जैसे मैंने चेंज किया, मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा था बट फिलहाल मैंने शिफ्ट किया उस मोबाइल पर एंड मेरी जो नॉइस वाली प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। आप देखो किसी और मोबाइल के साथ आपका माइक ऐसी प्रॉब्लम दे रहा है या नहीं, एंड इससे आपको प्रॉपरली पता चल जाएगा कि आपके माइक में प्रॉब्लम है या आपके मोबाइल में प्रॉब्लम है। इस सब के अलावा आप अपना माइक भी चेक करो कि उसकी वायर में कहीं कोई कट वट तो नहीं लगा, जिसकी वजह से भी नॉइस प्रॉब्लम जनरेट हो सकती है। और जो मैंने आपको स्टेप्स बताए, जो मैंने रीजंस बताए, उन सभी को चेक करना अपने माइक में एंड आपकी जो नॉइस प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। सो आई होप आज की इस वीडियो से आपको आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल गए होंगे। आपकी जो सारी इंक्वायरीज है वो कम्प्लीटली ख़त्म हो गई होंगी, लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेश्चन रह गया या कोई प्रॉब्लम अदर आपको आ रही है इस माइक से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स थ्रू पूछ सकते हो। मैं नेक्स्ट किसी वीडियो में आपके क्वेश्चन को कवर कर लूँगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही था। हम मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगी तो आप वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसा और हेल्पफुल कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आता रहूँ। सो जल्दी मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ।